आप ये जानते हो कि स्पेस में कोई आवाज ट्रेवल नहीं कर सकती, लेकिन कुछ एस्ट्रोनॉट हैं जो कहते हैं कि उन्होंने अपने स्पेस क्राफ्ट में एक लकड़ी के हथौड़े से स्पेस क्राफ्ट को ठोकने की आवाज सुनी है। सन 2003 में यंग लियो चाइना के फर्स्ट आदमी थे जिन्होंने स्पेस के लिए उड़ान भरी। वो अपने स्पेस क्राफ्ट में बिल्कुल अकेले थे कि तभी उन्हें लकड़ी के हथौड़े से स्पेस क्राफ्ट को ठोकने की आवाज सुनाई दी। उन्होंने देखा भी बट कुछ नहीं था। बाद में काफी एस्ट्रोनॉट ने सेम आवाज सुनने का दावा किया। कोई पता नहीं लगा पाया वो आवाज क्या थी, किसने की थी। कुछ लोग इसे एलियन से जोड़ते हैं। वहीं दूसरी तरफ एक थ्योरी है कि टेम्परेचर चेंज की वजह से स्पेस क्राफ्ट एक्सपेंड और सिकुड़ता है, तो ऐसा कुछ हो सकता है। आपको क्या लगा, वो क्या था?